सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं, चिड़ियाघर में अंदर जाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एक टिकट लेना पड़ता है। और जो कि टिकट यहाँ पे मिलता है, पहले टिकट ले लिया जाए, उसके बाद अंदर चला जाता है। यहाँ पर टिकट का रेट लिखा हुआ है। एक व्यक्ति का 80 रुपये लगता है और बच्चों का 40 रुपये लगता है। और जो कैमरा लेकर जाते हैं उनको 100 रुपये देना पड़ता है। ये रहा दोस्तों हमारा टिकट, हम फाइनली ले चुके हैं। ये रहा दोस्तों चिड़ियाघर का मेन गेट, यहाँ से अंदर प्रवेश किया जाता है।
आप लोगों को हमारा ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।